तो एक वार्निंग है, बच्चे लोग ऐसे ट्राई मत कीजिए, ये ओनली फन के लिए किया गया है, रिक्वेस्ट वीडियो थी इसके लिए किया गया है। हेलो फ्रेंड्स, तो एक भाई ने हमको रिक्वेस्ट भेजे हैं कि स्नीजिंग, मुझे पता नहीं, मेरे सर्दी तो है लगी है, पर मेरा सर्दी ना बहुत जम जाता है, सूखा हुआ सर्दी है, तो मुझे पता नहीं आएगी कि नहीं, पर स्नीजिंग में ट्राई कर रही हूँ, ये भी पता नहीं होगी कि नहीं। तो चलिए बात कम करके काम ज़्यादा स्टार्ट करते हैं। तो मैं ले रही हूँ ये क्या है पता है? टूथपिक है, बहुत सावधानी से करना है। मेरे आँख से पानी निकल आया बस। और जब होती ना स्नीजिंग, बहुत होते ही जाते हैं। अभी देखिए, नहीं, माय गॉड माय गॉड माय गॉड, देखिए मेरी आंखों का। ऑन नहीं होगा शायद, थोड़ा कपड़े डाल भी देखती हूँ। बाप रे बाप, ऐसे करके माय गॉड, कितने बार स्नीज हुआ मुझे पता नहीं, पर तकलीफ सा। और नहीं हो रहा है, मेरा सर्दी भी निकल आया है। माय गॉड। तो दोस्तों, अगर आपको अच्छे लगे तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर देना। लव यू ऑल, थैंक यू।